तन्हाई इंसान को खत्म कर देती है। बीमारी है बात बड़ी। हम इतने कमजोर नहीं है कि किसी की वजह से प्यार ही ना करें। नहीं, छोटी बात है ये। किसी की जहालत की सजा हम खुद को क्यों दें? किसी को रद्द करना, झूठ बोलना, धोखा देना, मतलब उसके साथ ज्यादती करना, ये बड़ी गलत बात है, बड़ी छोटी बात है। नफरत करना ये अच्छा एक्सप्रेशन नहीं है। और नफरत का इजहार करना नहीं बीमारी जिसका कोई इलाज ही नहीं है। सबसे प्यार से बात करनी चाहिए, बस प्यार होना चाहिए।